तो देख सकते हो मेरे पास एक एलसीडी आया था, ठीक है। उसमें मैंने ही कुछ दिन पहले ये बोर्ड डाल कर दिया था, ठीक है। यूनिवर्सल बोर्ड मैंने फिट किया था इसमें। तो कुछ दिन बाद इसका कस्टमर का यार एक कंप्लेन आ गया कि भैया देखो यार इसमें ना ऑडियो प्रॉब्लम आ रहा है। तो मैंने आईसी भी इसका चेंज कर दिया, वोल्टेज भी प्रॉपर बन रहा है, फिर भी इसका ऑडियो यहाँ से नहीं बन रहा था, ठीक है। तो मैंने यार इस साइड पर बहुत सारा काम करा, मुझे ज़्यादा समझ में नहीं आ रहा था कि साला क्या करूँ, क्योंकि कस्टमर ये कोड से तो नहीं चला रहा था, AV1 AV2 से नहीं चलाता, HDMI से चलाता था। अगर इस दोनों से चलाता तो मैं तो ऑडियो बोर्ड लगा करके ये वाला ऑडियो बोर्ड, ये से बड़ा वाला भी एक आता है, मैंने यहाँ पे वो बड़ा वाला सेट किया हुआ फिलहाल में, तो वो लगा करके यहाँ से पिन से डायरेक्टली ऑडियो मैं दे सकता था। पर HDMI से यार चलाता था तो वो मेरा यहाँ पे दिक्कत आ रहा था कि साला मैं HDMI में यहाँ पे इसका ऑडियो कनेक्शन करता है कहाँ से, मुझे वो समझ में नहीं आ रहा था यार। मैं तो कन्फ्यूज़ हो गया था पूरा। तो मैंने क्या किया पता है, यहाँ से इसका ऑडियो नंबर, ये ऑडियो है इसी का 7 नंबर पिन पे मैंने 12 वोल्ट दे दिया। और ग्राउंड का तो आप इससे भी कहीं से भी कनेक्ट कर सकते हो, ग्राउंड पता होगा, नॉर्मल सी बात है। पॉजिटिव 7 नंबर पिन पे दिया। और ऑडियो इनपुट पे यानी मैंने वो बोर्ड फिट कर रखा है, ऑडियो इनपुट पे मैंने 1 नंबर पिन पे देख सकते हो, 1 नंबर पिन पे और 9 नंबर पिन पे ऑडियो इनपुट मैंने डाला है। और अब ऑटोमेटिक वर्क करता है। अब कस्टमर चाहे AV1 AV2 या HDMI चलाए, किसी से भी चलाएगा तो ऑटोमेटिक ऑडियो एडजस्ट हो जाएगा, ठीक है। तो यार मैं पहले बहुत परेशान हो गया था इसमें कि साला आखिर वर्क कैसे करेगा। तो फाइनली ये सेट अब हो चुका है, ओके। तो ऐसे ही अगर आप लोगों को भी कोई प्रॉब्लम आता है तो यार ऐसे ऑडियो यहाँ से कनेक्शन कर सकते हो, बहुत ही ईजी है। बट मुझे पहले में यार बहुत दिक्कत हुआ। ये बोर्ड या इससे एक बड़ा वाला आता है, वो भी सेट कर सकते हो, ठीक है भाई। थैंक यू।